पजामा ऊपर करियो। एक मिनट बोल रहा हूँ कुछ। फेवरेट है क्या? फेवरेट है? फेवरेट नहीं है, वो जो जिससे मैं बात कर रहा हूँ ना वो मुस्लिम है। मैं छाता नहीं है तो मैं इसको छाता देता। रब का नाम ले। मेरे पास है। निकाल निकाल, मैं जाता हूँ। निकाल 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 निकाल। कहाँ पे है? एक मिनट निकाल तो छाता निकाल। मैं शीशा बंद करता हूँ। कहाँ है? ये पीछे पड़ा, ये इधर इधर, ये इधर, वो पीछे पड़ा यार।